सो वेलकम बैक टू माय चैनल दोस्तों, टॉक अबाउट मेडिसिन। दोस्तों, आज मैं आपको एक आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आप देख ही रहे होंगे सामने लोकसा पिस्ता खैर समरी एक माजून रखा हुआ है, जो कि हमदर्द कंपनी द्वारा बनाया जाता है। ये सभी को मालूम है। और जो कि हमदर्द के जो भी आइटम होते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं और काफ़ी इफ़ेक्टिव भी होते हैं। और अगर मैं इसके की बेनिफिट्स की बात करूँ, ये है माजून आप रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, कफ, कोल्ड, नज़ला, जुकाम, खांसी एंड गले की खराश एंड टॉन्सिलाइटिस एंड बहुत से लोगों को खांसी हो जाती है तो बलगम फंसा फंसा लगता था, तो उस कंडीशन में भी यह माजून बहुत ही अच्छा हेल्पफुल होता है, जो कि बलगम को बाहर निकालने में काफ़ी हेल्प करता है। और साथ ही में यह कब्ज की समस्या को भी ख़त्म करता है। यह आपको दवा आपके नियरली केमिस्ट, फार्मेसी एंड ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ही शायद मिल सकता है, जो कि बहुत ही अच्छा होता है अपने इन सब बीमारियों के लिए, जो भी मैं बताया हूँ अभी आपको। अगर मैं इसके पैक साइज़ की बात करूँ, यह आपको 125 ग्राम से लेकर 1 केजी तक के पैक में आता है। अब बढ़ता हूँ इसके इस्तेमाल करने की ओर, कैसे इसको इसको इस्तेमाल कैसे किया जाए। इस दवा को आप सुबह में 10 ग्राम और शाम में 10 ग्राम गुनगुने पानी के साथ, हल्के गर्म पानी के साथ लेना होगा। और अगर मैं इस दवा की एमआरपी की बात करूँ तो यह इसका एमआरपी 150 ग्राम्स का एमआरपी आपको 70 रुपीज़ में आता है, जो कि काफ़ी रीज़नेबल है, हर कोई ले सकता है। अब लास्ट में मैं अगर इसके यही बताना चाहूँगा कि यह दवा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इस दवा को आप बिना डॉक्टर की पर्ची के बिना भी ले सकते हैं, और चाहे तो आप हकीम या डॉक्टर को भी विज़िट करके इस दवा को ख़रीद सकते हैं। यह एक ओटीसी आइटम है, ईज़िली आपको मिल जाएगा। सो थैंक यू सो मच दोस्तों इस वीडियो देखने के लिए। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। सो थैंक्स।